बाबूजी कौन सा हाथ में दर्द था आपके? है? कौन सा हाथ में दर्द था? क्या? दर्द कौन सा हाथ में था? कितना ऊपर नहीं उठ रहा था? ऐसा नहीं हो रहा था है? अब हो रहा है ऊपर, करके दिखाओ, करो। कितने साल से दर्द था आपके? कितने साल से दर्द था? अरे मैं तो बदल गई 2 साल। कितने डॉक्टरों के पास चक्कर काटे? मैं दिखाया 2 बार। उन्होंने बोला ऐसा है, अरे यार तू कुछ नहीं करना, एक्सरसाइज करना, ये करना। नहीं हुआ। मतलब कि कितने साल हो गए होंगे? ये तो मैं बहुत पहले गिरा, जी गिर गया था जी तो फिर मेरा जो है ना क्या हुआ, अब उस टाइम महसूस नहीं हुआ। जी ये मेरे 3 पसलियाँ भी टूटी पहले, जी। तो अब जब खून घटने लगा तब महसूस हुई। ये मतलब कितना साल मान के चलो, 2 साल 1 साल? ये दर्द तो कम से कम साल से ऊपर। 1 साल से दर्द है, मगर हाथ ऊपर का बिल्कुल नहीं आ रहा था। अब जब ऐसा तो अगर काम नहीं करूँगा ना जी तब तो ठीक हूँ, जी बिल्कुल ठीक। जी। अच्छा जब वो काम करूँगा बस आज कैसा लगा? हाथ से हल्का सा हुआ? 1 साल की परेशानी 1 दिन में परेशानी छूट हुई? बस यूँ करूँगा, जी। यूँ तो यूँ दर्द होता है ना? हाँ। ये भी बंद हो जाएगा अभी धीरे धीरे।